बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 7490। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमाई शैतान की तरफ से है, लिहाजा तुम में से जब किसी शख्स को जमाई आए तो वो जहाँ तक इसको रोक सके रोके। सही मुस्लिम हदीस नंबर 7492। अब्दुल अज़ीज़ ने सुहेल से, उन्होंने अब्दुर्रहमान बिन अबी सईद से और उन्होंने अपने वालिद से रवायत की कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को जमाई आए तो वो उसे अपने हाथ से रोके, क्योंकि शैतान अंदर दाखिल होता है।